फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्थ केयर। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे टिमनिक ओरल ड्रॉप के बारे में, जो कि यह बच्चों के लिए ड्रॉप आती है पीडियाट्रिक के लिए। इसका क्या यूज़ है, क्या डोज है और कैसे कैसे इसको लिया जाता है और कौन कौन से बच्चों को इसको दे सकते हैं, सारी चीज़ जानेंगे आज की इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लें, जिससे हमारी सारी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख रहे हैं टिमनिक ड्रॉप जो होती है एक जीएसके फार्मा बनाता है, जो कि बहुत ही बड़ी कंपनी है और बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसका बहुत ही अच्छा रिस्पांस आपको हर मेडिसिन का मिल जाएगा। अब जानते हैं दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑरेंज फ्लेवर में आती है सिरप, जो बच्चों को पीने के लिए बहुत ही अच्छी होती है और फ्लेवरदार होती है, तो बच्चे अच्छा आसानी से इसको पी लेते हैं। यहाँ पे कॉम्पोजिशन की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं फेनिल होता है, हाइड्रोक्लोराइड होता है एंड क्लोरोफेनामिल होता है, मिलेट में होता है। इसकी एमआरपी के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 84 रुपये एमआरपी होती है, जो कि 84 रुपये इसका एमआरपी होती है। आपको 84 रुपये में हर कहीं आपको आसानी से आप कहीं भी परचेज़ कर सकते हैं, इसको हर कहीं आपको आसानी से मिल जाएगी। आप जानते हैं दोस्तों कि इसका यूज़ क्या है, बच्चों को इसका क्या यूज़ है, कैसे दिया जाता है, क्या इसका सही डोज है इसका देने का। तो दोस्तों, इसका यूज़ बच्चों को खांसी, सर्दी, जुकाम, हरारत लग रही है या नोज़ी आ रही है, छींकें आ रही हैं, तो उन समस्याओं में बच्चों को इस ड्रॉप का यूज़ कराया जाता है, जो कि बहुत ही जल्दी इसका रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। आप जानते हैं दोस्तों इसके डोज के बारे में कि इसका क्या सही डोज होता है। तो फ्रेंड्स, इस सिरप में एक ड्रॉपर होता है, ड्रॉपर के जरिए बच्चों को ये ड्रॉप दी जाती है। और फ्रेंड्स, इस ड्रॉप का यूज़ जो होता है न्यूबॉर्न बेबी से लेके 8 महीने या 1 साल तक बच्चों को इस ड्रॉप को यूज़ किया जाता है। और 1 साल के बाद जो होता है बच्चों के लिए सिरप आती है टिमनिक की, तो वह इनको यूज़ कराई जाती है। और दोस्तों, इसका डोज जो होता है 0.2 ml से लेके 0.5 ml तक बच्चों को दिया जाता है। अगर बच्चा आपको 5 महीने से नीचे है तो आप 0.2 ml देंगे बच्चों को। अगर 5 महीने से अगर ऊपर है बच्चा आपका 0.5 ml आप इसको दे सकते हैं दिन में 2 से 3 बार। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी सिरप होती है टिमनिक ड्रॉप और फ्रेंड्स, यह बहुत ही अच्छी टिमनिक ड्रॉप होती है, जो कि बच्चों के कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसके साइड इफेक्ट बन जाते हैं दोस्तों, तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप इसका गलत डोज देंगे बच्चों को तो बच्चों को डायरिया या मोशन या एलर्जी रिएक्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर ऐसी कोई दिक्कत लगे आपको तो इस ड्रॉप का सेवन करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह ले लें। उम्मीद है दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर लें, चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन वाला प्रेस कर लें, जिससे हमारी सारी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। थैंक यू।